तो हाँ जी, ये क्लासिक जो कि आए थे अपने पास रिवाड़ी से भाई, हो चुकी है कंप्लीट 2016 मॉडल, रिस्टोरेशन वर्क, अपना ऑल डेंट पेंट, निकल जिंक बफिंग और इलेक्ट्रॉनिक पार्ट नहीं डाले गए हैं। तो लेते हैं भाई का रिव्यू, किस टाइप से लगे भाई को बाइक। तो हाँ जी भैया, क्या हाल है? बढ़िया भैया। क्या नाम है जी अपना? हिमांशु। हिमांशु भाई, कहाँ से आए हो? रेवाड़ी से। रेवाड़ी से। कितना किलोमीटर पड़ गया होगा? 170 भैया। 170। तो भैया आप क्या जो काम की उम्मीद लेके आए थे, वो काम ओके है ना? भैया उससे बहुत बढ़िया है काम। ठीक है। जो उम्मीद थी उससे बहुत अच्छा काम मिला है। अच्छा, जो पैसे लगे वो वो वसूल है, बिल्कुल बिल्कुल वसूल है भैया। थैंक यू भैया। और हमारे सब्सक्राइबर को क्या कहना चाहोगे भैया जी आप? भैया जिसके पास भी बुलेट है, वो जिसको ये काम कराना है तो वो जल्द से जल्द यहाँ पे पहुँचे। अच्छा अच्छा। हाँ जी। मतलब दिल खुश हो गया आपका? दिल खुश हो गया भैया, बिल्कुल हो गया। लो जी, बाइक के पीछे खैर स्टोरी भी है, वही बात है, कोई स्टोरी होती है जब भी कोई इतना पैसा लगाता है। ठीक है, तो ओके भाई जी, थैंक यू।